उम्मीद आप सब ठीक हो गया। अल्लाह करम से फसल से आज का व्लॉग करते हैं स्टार्ट। ये मेरे दोस्त खड़े हैं, ये दोस्त खड़ा है, व्लॉगर बना है हमारा भाई। अभी चप्पल लेने जा रहे हैं, चलो साथ चलते हैं। मेरा दोस्त चप्पल देख रहा है, इसको जो पसंद आए चप्पल ले ली है। अभी चलो दूसरा कोई सब्जी लेनी है, चलो सब्जी लेते हैं। अभी सीधा चलेंगे कपड़े देने, चलो कपड़े दे रहे हैं। तो इसकी माँ ले रहे हैं, पोस्ट कर रहा है। उसके बाद सीधा घर चलेंगे, फिर जाके आपसे मिलेंगे। अभी हम घर पहुंच गए हैं, अभी कोई दूसरा काम है तो आपसे शेयर करेंगे। अभी कोई काम नहीं है, अभी थोड़ी देर बाद जा रहे हैं बैटरी लेने, चलो साथ चलते हैं बैटरी लेने। नहीं मिली, उसने बोला कलाक रख के फिर यहाँ पे अभी हमें आए हैं पेट्रोल पंप पे पेट्रोल भरवाने। ये पेट्रोल पंप है यहाँ पे, बाइक बनवाने, चलो साथ चलते हैं बाइक बनवाने। अभी क्या ज़्यादा मोटरसाइकिल खुल गया, आपको दिखाते हैं। ये देखो तो टायर वगैरह सब कुछ खुल गया है, ये मीटर वगैरह सब निकल गया है। पूरा मस्त है, आपको दिखाते हैं इतना है फुट हो गया है। इसकी मीटर जहाँ ऊपर सारे दूसरे उसका लगा पड़ा है, इतना फिट भी हो गया है, आपको बताया नहीं मैंने। इतना फिट हो गया है, अभी पूरा फिट होगा फिर आपको मिलूँगा। बाइक फिट हो रहा है, यहाँ पे बिल्डिंग लग रहे पूरा बन गया। अभी इसके थोड़े को टायर वायर रह रहे हैं, वो कर रहा है इसको ओके। उस्ताद जेराम है, किले या मार्केट के सामने यहाँ पे दुकान है। जो बाइक बनवाने आए यहाँ से बाइक बनवाने आए, ये भी उसका लगा पड़ा है, इसको फिट हो गए हैं। ये नट भी नया लग रहा है, नट टाइट हो रहे हैं इसके, नेटे वेटे सब सही कर लिए। अभी हेडलाइट खोलेंगे, इसका थोड़ा वायरिंग का मसला हो गया, ये नहीं चल रहे क्या ये वायरिंग देख रहे हैं, ये पता नहीं कहाँ से मसला हो गया है। हो गई है बाइक सारी रेडी हो गई। अभी थोड़े थोड़े नट वट दे रहे हैं, वो टाइट कर रहे हैं। ये उसका बाइक सारी ओके, क्या है क्या नहीं है, ये उतार रहा है नीचे। अभी भाई जा रहा है चेक करने बाइक, तब भाई आ गया है बाइक चेक करके, हो गया। अभी चलते हैं घर, भाई चला रहा है बाइक। जा रहे हैं हम घर। अभी हम घर पहुंच गए हैं। अभी आपको दिखाई दी मोटरसाइकिल बनवाना है। इस व्लॉग करते हैं, आपसे मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में। टाटा बाय बाय, गुड यू सी।